वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं कुछ ज़्यादा बात नहीं बोल रहा हूँ, मैं अभी अभी घर से निकला। आज मैं एक ऐसा चीज़ देख रहा हूँ जो मैंने ऑर्डर किया है, फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। तो मतलब बहुत दिन से उसका वेट कर रहा हूँ कि कब आएगा कब आएगा। एक बार मैंने मतलब गुस्से से एक बार ऑर्डर कैंसिल भी कर दिया था, लेकिन वो ऑर्डर आज आ गया। तो उसके बाद देखेंगे ऑर्डर में क्या है, कैसे देखते हैं। ज़्यादा बात नहीं बोलूँगा, आज देखते हैं।